ये है शिप का मेन इंजन, जो कि 6 सिलेंडर हेड का है और इस इंजन से कनेक्टेड ये जो पाइपलाइन दिख रही है, इसे शिप में फनल के नाम से जानते हैं। जैसे बाइक में साइलेंसर कनेक्टेड होता है एग्जॉस्ट के लिए, स्मोक को बाहर निकालने के लिए, वैसे शिप में भी ऐसे फनल कनेक्टेड होते हैं इंजन से। ये इंजन रूम से ऐसे दिखता है, बट आपको डेक से अलग दिखेगा।